Also, sometimes we have to set the path environment. So sometimes we cannot able to run the project here. So that time, what we have to do? We have to do like we can set the path environment. So from where we can apply the path environment? Actually, this path environment is automatically set. But if you are run your project in Java or any other programming language, so you have to set the path environment. So from here in this system, just right click and go to the property. And then after that, here you need to click in the advanced system setting. And here you can see that the variable environment variable you need to click here. After that, here you can see that. From here, you have to set the path environment. Okay. Like here, you can see that the multiple path environment is set already. Like the Python path environment is automatically set here. Okay. I previously set this path environment. So sometimes it's not run your project here in the CMD panel. So you have to set your path environment. So particular path you have to select first. Like here, you can see that this is my path. So I just added this path and I just copied this path and I just wanted to check it out. Where is the path actually? App data, local programs, Python. Okay, fine. So I just go here and I just paste it first. Let me check. So now here you can see that this is my path. Okay. So previously I done some programs, so we can check here also, right? So here you can see that this is the basic Python previously I just installed in my machine. Okay, so you can check that path. Yesterday already I just remove and I just installed the basic Python, so you can see that the path also. So this is path is very important whenever you just install and you just configure your machine. Okay. So that path is very important. You have to set the path variable environment. In the variable environment, you have to set that path. Okay. But automatically, this path is set there. If sometimes not working, like if you are using the Windows 7 or might Windows XP, might sometimes not working. Okay. So you have to set the manually path environment like that I show you. Okay. So that way, you have to set your path environment. So again, I show you. So you can just copy the steps. Okay. So first step is just go to this PC, right click and just go to the properties. And here you can see that the advanced system setting and here variable. Okay. Environment variable you have to click here. And then after that path, just go to the edit. And from here, if you want to create the new path environment, click new. And then after that, this path you have to copy that I'll show you previously. This path you have to copy first and then you have to paste there. So that way you can set your path environment. Because the path environment is not set, so you cannot run your project in the CMD as well as you cannot run your project in your particular IDE. So that is very important. So any doubt about that? Anyone? In this part, if you have any doubt, so you can type in the chat box or you can unmute and you can discuss with me. Ruddy, now audible. Right? Or still you are facing some problem with the audio? Jainam, Vatsal. Any doubt?
ओके वेरी गुड। हाउ अबाउट अमित? अमित वृद्धि? सो इफ यू हैव अ सिस्टम सो यू जस्ट ट्राई दिस पोर्शन एंड देन आफ्टर दैट वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट पार्ट। वंस यू ट्राई यू जस्ट टाइप इन द चैट बॉक्स यू डन विद दैट एंड देन वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट पार्ट। सो वी लिटल गो वेरी स्लो बिकॉज अंडरस्टैंडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो स्टेप बाय स्टेप वंस आई डन द performance practical and then you also have to do the practical there, so you can hands-on practice there with me also. You have to follow me so you can understand very well. So Jainam, Vatsal and Vruddhi and Amit, first you have to try this and then after that we proceed to the next part. So in the command line, you have any doubt that we done? Jainam, this part is clear, right? How we can run the program in the CMD? Okay, good. So second, now we proceed to the next part. Here I'll share with you the today's copy. Python basic, yeah. Just close everything first. And this file I'll share with you all. In the chat box, from the chat box, you can download this file. Wait a minute. So for the today's note, I just send you in the chat box so you can download from there also, everyone. So yes, and just back to the point. So here we're done with the installation. How we can create the project that we done also yesterday. Okay, fine, Amit. So here I also mentioned the steps how you can launch the project, and here you can see that from whenever you install the PyCharm. And then you have to follow the steps. Like here, you can just give the name that you want, okay? And after that, create the project. And after that, you have to create the particular Python file because in the PyCharm, we are performing the Python, okay? Here also, you can see that if you want to apply the HTML, so here that you can apply also, okay? So in our case, we are just applying the Python. So we go for the Python, okay? Just click the file, new, and then after that, here you can see that the Python file, you have to select that. And after that, you can just apply the name, okay? Particular name, what you want to apply, okay? So apply the name. And then simple text you have to apply if you want to print something. So you can type there. Print
under the bracket, double quote, hello world, or anything you can type. And after that, you have to run the project. So you can press the Alt+Shift+F10. So this way also you can run the project shortcut, direct shortcut link, and you can see the result here. Like here you can see that in my screen. So you get the result like that. So this window, here you are getting the result. And this window, you have to type the project programming, which actually want, what actually want to you, right? So you have to type here. And from here, you can see that if you have multiple projects running here, so you can just change your edit, your configuration, and anything you want to do, so you can do it from here. And in this project, if you want to create the new project, so also you can do it from here also. So same project, you can create the multiple files. So I want to create one more file, so that we can do also. So from here, you have to click in the project, okay? In the project, you click right click and there, new. And then after that, you can select the Python program. And here you just apply the name, okay? Like new demo, then enter. So here you can see that we are getting the new window, okay? So from here also you can type your project or you can run the project here. So in the single project, you can apply the multiple files, okay? Everyone is going good, right? So same way, I just explain you here. So in the, if you don't have a editor, okay, so you can run your project in the command prompt. So here you can see that in the command prompt. So same way you have to apply. So particular directory you have to change first. And that directory is very important. In the in this directory, you have to apply the project, okay? So make sure about the directory. If you are not in that directory and you're trying to run the project, so you cannot run the project. Make sure about that. So compulsory, you have to change the directory. In the same directory, you have to come there first. And then after that, you can run the project there only. If you are not in the same directory, so you cannot run this particular program. Okay, that is very important. So make sure, first of all, you just check your directory, okay, in which directory you are, okay. So same basic command that I'll explain you here. So CD command is very important here. So that's why I'm just explaining you CD command. And later I'll explain you some more commands, CMD commands. So you can do many things here. If you want to copy some files, so you can use the CMD and you can just copy and paste some files, okay? Like here I'll give you some basic example, okay? Like here I just go to the desktop first. So I just wanted to go to the desktop. So right now I'm in the desktop. So I give you some basic little bit information about the command line also. So you are just good with that. So like here I want to copy in the basic way we can do the copy. Like we just right click and we just create the file folder and we can do the copy concept like that. So here you can see the A folder is here. And inside the A folder, I just create one file. I just create one file, Python. Okay. Hello. I just close this. I'll show you that how we can copy using the command prompt. Okay. And here you can create one more folder. Folder B. Okay. So now I want to copy this file to this folder. Okay. Using command prompt. So we can do that also. But we have to know the command line commands. That is very important. If you don't know about the command, so you cannot do the copy. Okay. From one location to another location. So this is basic information also you have to know very well.
Okay, so like I just change my directory first. I need to go first A directory. So now I'm in the A directory. Okay, so now I have to apply one command here, copy space what actually you want to copy. So I want to copy Python file. Okay, so I have to return that Python file. Then after that, where I have to paste. Okay, so particular that location you have to mention here. So like I have to mention the location like /user/vibrato/desktop/B folder. So this way I have to do, and I just press enter. So I copy one file to the B folder. See? So this way we can do the copy also using the cmd command. So using the cmd command, you can do many things. You know, you can do many things. You can operate from here also your operating system very well, very nicely. You can operate everything. But if you have a knowledge about the command line, then you can do it. Otherwise, you have to learn first the cmd concept and all command lines also you have to learn. Okay, so that is the important part you have to learn very well, and then after that you can perform that. Otherwise you cannot. So basic command line you have to understand in as a beginner level, you have to start that also. Okay, so you can find in the Google many commands are there. Okay, just type the cmd basic commands, so you get the more commands there, and you can just apply in the cmd and you can do the hands-on practice also. So that is also very important. As a, you know, as a programmer, you have to learn like command line things and all. Okay, that is very important because you have to memorize the commands also whenever you just do your projects. So that time this is useful for you. Sometimes your application is crash and sometimes you want to check something using the manually testing and all. So that time you can just use your CMD and you can just do the testing manually from here also. So that's good. You know, as a beginner level, we have to understand, we have to perform that part. That is very good. So using CLS, you can clear your screen also. Okay. Any doubt? Amit, Jainam, Vatsal, you can unmute yourself and you can talk with me. So I'm feeling happy. Jainam, Amit, Vatsal, you guys there? Okay, fine. Okay. So now I just back to the my notes. Kavya, also you are getting the point, right? Am I audible clear, right? Kavya, are you there? You can type in the chat box if you have any doubt. Okay, good. So you are getting the point, right, Kavya? What we are discussing and what we are learning here. Okay, that's good. Good to go. So we done with that part, how we can perform the simple program. So here you can see that to print the welcome to GTEC, hello world, anything else you want to print. So you have to use this command.
And under the bracket, you in the double quote, you just type whatever you want and you can check the output like that. So very simple way we can run the program here. That is really good compared to C and C++ that we checked yesterday. If you want to print hello world in C++, at least you 5 to 6 lines you have to apply, and then you can run your project. You have to apply the header files and all, and then after that you are get the result. Okay, so I'll show you again that I'll show you that in the C and C++ that we done one program using the Dev. This is the Dev compiler, Dev C++, one of the good compiler. Okay, so if you want to learn the C++, so you can use that also. So I just open my project, sorry, not from here. I just open, and I have a previous project like, sorry, no file, not this one. Just click OK. So here you can see that. So first of all, you have to apply the header file, and then using namespace, you have to declare that, as well as also you have to apply the key, but and then after that, you can type something if you want to print, okay? And then return 0, you have to apply that. And this way you can just apply and you can run your project like you are getting the output like that. But compared to the Python, in the Python, we just apply the single line. See, very simple. In the single line, we can perform the project. Also, if you have a arithmetical operator and all, later we discuss about also in the next classes, we just going to discuss that also. So that time I'll show you that how we can perform the operators, how we can apply the multiple operators, arithmetical operators, logical operators, and many more. Okay, so that we also checked. So second here, you can see that like if you want to apply the particular country name, okay, so you can apply that also in this way. So I just do the practical. I just copy and I just paste it in my new project, and let's see. So I just paste here, and I just want to check the output, so we can check that also. So we can see the result like that. If you want to print the name, particular different name you want to print like that, so you can perform like that also. If you want to apply the blank lines, okay? So for that you have to apply the slash n, okay? Like, let us print 8 blank lines. You can type here this command, okay? And then you can use that. Like here you can see that the one code, and you want to apply the blank lines. Here you can see that the blank lines, see? So you can apply this command. Like here I just copy and I perform the command here. I just create the new project, one new project here. I just create new project and I just paste it here. So if you want to apply the blank 8 lines, so you have to apply 8 star and then under the double quote slash n for the new line. Okay, like here you want to apply the 10 blank lines, so you can type here 10, okay, or 11 or 12, whatever you want. Okay, so you can do like that also. So I just apply 8 and I just check what result we are getting. So here you can see that the blank line, see? One print is here, welcome to Guru 99. And here you can see that the blank space. Okay, and another one you can see here. Also, you can, if you want to do some blank line from here also, so you can type here as well as print, and then under the bracket, like 2 space I want, then star,
and slash backward slash you have to apply, make sure about that. And after that, I just print something different. Print under the bracket, hello GTEC. Okay, so now we just check the result. Right click, run the project. So you can see that. See? So we can do like that also. Everyone is get that point, right? Just type in yes or no. If you have any doubts, so you can type have a doubt, and you can return there also. If you have any doubt in this part, so you can type there in the chat box. Or you can unmute yourself and discuss with me in this part if you have any doubt. Amit Jainam, Kavya, सभी को समझ में आ रहा है राइट? Yes, in the arithmetical operator, we consider that, Amit. So Amit, tumne shayad C, C++, shayad basic kiya hua hai. That's why you know that part, right? Aapne shayad C, C++ kiya hua hai. Basic C, C++. नहीं किया हुआ है सो आपने डायरेक्ट पाइथन ही किया हुआ है क्या सो अरिथमेटिकल ऑपरेटर एंड एनी अदर ऑपरेटर आपने देखा है क्या आगे HTML में ओके फाइन गुड HTML एंड सी बेसिक या सी बेसिक के अंदर भी आपने देखा होगा ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ा होगा तो ऑपरेटर्स के बारे में आपको वहां पर क्लियरली बताया होगा सब डिटेल्स Anyway, good. Basic किया हुआ है, that's really good. So आपको इसके अंदर काफी easy लगेगा programming करने में, क्योंकि compare to हम लोग दूसरा देखने जाए तो C, C++ से हम लोग इसको compare करें तो काफी easy है. अभी जैसे कि किसी ने C, C++ किया भी नहीं है, तो भी कोई tension नहीं है. आप easily इसको catch कर सकते हो और perform कर सकते हो. बट थोड़ा आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग अच्छे से करना होगा तो आप लोग इजीली कर लोगे प्रिंट एंड कमांड सो हियर आल्सो यू कैन सी दैट यूजिंग द एंड कमांड डिफॉल्ट यू कैन अप्लाई ओके फाइन एंड कमांड भी हम लोग ले सकते हैं डिफॉल्ट वैल्यू पैरामीटर्स डिक्लेयर करने के लिए जैसे कि यहाँ पे फोर एक एग्जाम्पल के अंदर बताया हुआ है कि यूजिंग द एंड कमांड आप लोग कैसे डिफाइन कर सकते हो कोई पर्टिकुलर पैरामीटर आपको डिक्लेयर करना है या फिर आपको कुछ स्ट्रिंग डिक्लेयर करना है राइट तो वो भी आप लोग यहाँ पर एज अ सिंपल प्रोग्राम लेकर क्या कर सकते हो वहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हो सो हम लोग देखते हैं ये वाला यहाँ पर एक न्यू प्रोजेक्ट ले लेते हैं And let's run this program. So we are getting the result like that. हम लोगों को रिजल्ट ऐसे मिलेगा क्योंकि हमने वहां पर एंड अप्लाई करके पर्टिकुलर
क्या क्या डिक्लेयर करवाया है, तो वैसे ही वो वहाँ पे क्या करेगा, डिक्लेयर करेगा, शो करेगा। यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क जो है वो हम लोगों ने अप्लाई किया है यहाँ पे, तो पर्टिकुलर एंड का भी यूज करके आप लोग क्या कर सकते हो, प्रोग्राम को परफॉर्म कर सकते हो वहाँ पर, न्यू लाइन फंक्शनिंग कर सकते हो, फंक्शन एंड विथ न्यू लाइन। ओके, जहाँ पे भी हमको वो डिक्लेयर करना है, न्यू लाइन में हम लोग क्या कर सकते हैं, एज अ डिक्लेयर भी करवा सकते हैं ऐसे। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हो एट द रेट साइन, सो वो भी आप लोग क्या कर सकते हो वहाँ पर अप्लाई करवा सकते हो, सिंपल डिक्लेरेशन करने के लिए बताया हुआ ये। सेकंड हम लोग अंडरस्टैंड करेंगे कि बेसिक वेरिएबल क्या होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैंने डेफिनेशन मेंशन की है, पाइथन वेरिएबल इज मेमोरी लोकेशन टू स्टोर वैल्यू, ओके, रिजर्व्ड मेमोरी लोकेशन स्टोर वैल्यू। सो मेमोरी क्या होता है वो पहले समझना होगा आपको। सो सिंपल लैंग्वेज में मेमोरी मैं आपको बताऊं तो आपका डेटा जो है कोई जगह पर स्टोर हो रहा है, ठीक है। तो डेटा कहाँ पे स्टोर हो रहा है, कैसे स्टोर हो रहा है, टेम्पररी स्टोर हो रहा है, ठीक है, वो हम लोगों को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। लाइक हियर मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दूं, सो आप लोग थोड़ा अच्छा तरीके से समझ पाओगे। तो हमारा मशीन जो होता है वो कौन सी लैंग्वेज अंडरस्टैंड करता है, एनीवन नो दैट? हमारा जो कंप्यूटर मशीन है वो कौन सी लैंग्वेज अंडरस्टैंड करता है? बाइनरी वेरी गुड, बाइनरी लैंग्वेज समझता है, ठीक है। सो बाइनरी लैंग्वेज कैसी होती है? बाइनरी लैंग्वेज कुछ ऐसी होती है, 1 0 1 1 0 1 1 1, ठीक है। बट हम ह्यूमंस जो है वो इसको मेमोराइज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बिकॉज जैसे कि मुझे यहाँ पे हेलो प्रिंट करना है, हेलो प्रिंट करना है मुझे, ठीक है। सो जैसे कि मैंने कुछ हेलो या फिर कुछ भी प्रिंट किया, तो उसका भी पूरा क्या होता है, कोडिंग होता है वहाँ पे, ठीक है। तो पार्टिकुलर कोडिंग का कंसेप्ट कैसा होता है, वो पूरा बैकग्राउंड में 1 0 1 0 1 0 1 0 में ही चलता है। और अपने जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं, प्रोग्राम होते हैं, वो पूरे प्रोग्राम्स वो अंडरस्टैंड करेंगे बाइनरी, ठीक है। सो जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हो, जैसे कि हमारा जो सॉफ्टवेयर भी हम लोग ये यूज कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि ये मैंने कुछ प्रिंट करवाया, ठीक है, ये मैंने कुछ प्रोजेक्ट यहाँ पे प्रिंट करवाया, तो ये प्रोजेक्ट भी प्रिंट कैसे हुआ, क्यों हुआ? बिकॉज मेरा मशीन जो है, हमारा जो कंप्यूटर मशीन है उसके अंदर सीपीयू होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और एक हमारा रैम होता है, ठीक है। सो यूजिंग दिस पार्ट, ये काम क्या करते हैं बेसिकली, सीपीयू की बात करें तो सीपीयू एक ब्रेन जैसा काम करेगा। तो वो क्या करेगा, आपके सिस्टम को पूरे कमांड्स देगा कि आपके मशीन को पूरा वो क्या करेगा, अंडरस्टैंड करवाएगा कि कौन से वे से पूरा वर्क करना है, 1 0 1 0 1 0 बैकग्राउंड में जो प्रोसेस चल रही है वो कन्वर्ट करके आपको पर्टिकुलर आपका रिजल्ट दिखाना है वहां पे, राइट। तो वो क्या करेगा, वहां पे मेंशन आउट करेगा पूरा। सो वैसे ही हम लोग यहाँ पे जैसे कि बाइनरी की बात करें, और उसके बाद हम लोग जैसे कि मेमोरी की बात करते हैं, तो हमारे मेमोरी के अंदर भी हमारा डेटा जो है वो पर्टिकुलर कैसे स्टोर होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम लोग यहाँ पे देखते हैं, तो हमारा ये मेमोरी एड्रेसिंग होता है पूरा, ठीक है, ब्लॉक्स के अंदर होता है पूरा, 0 1 2 3 4, ठीक है। सो वैसे ही आपका आगे जाता रहेगा कि पूरा मेमोरी एलोकेशन कैसे होगा, पहले डिटेल्स यहाँ पे स्टोर होगी, सेकंड में स्टोर होगी, थर्ड में स्टोर होगी, फोर्थ में स्टोर होगी, राइट। तो वैसे ही आपका क्या होता है, पूरा मेमोरी एलोकेशन होता है और आपका डेटा वहाँ पे क्या होता है, स्टोर होता है। सो यहाँ पे हमारा यही होगा प्रोसेस,
बेसिकली हमारे जितने भी हम लोग टूल्स यूज करते हैं वो पूरा प्रोग्रामिंग से डिजाइन हुआ होता है, और ये जो टूल्स होते हैं वो टूल्स अंडरस्टैंड करेंगे बाइनरी लैंग्वेज, और बाइनरी लैंग्वेज को कन्वर्ट करके अपनी लैंग्वेज में क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करवाएंगे, तभी जाकर हम लोग क्या कर पाएंगे, उसको परफॉर्म कर पाएंगे, तभी जाकर हम लोग उसको रन कर पाएंगे, ठीक है। अदरवाइज सिंपल हम लोग बाइनरी से हम लोग कन्वर्ट करने बैठेंगे तो इसका लंबा प्रोसेस हो जाएगा, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा इसका। इसीलिए ये सब सारे टूल्स बनते हैं, पाइचैम बना हुआ है, या फिर आप विजुअल स्टूडियो देख लो, एंड्रॉइड स्टूडियो देख लो, राइट। तो ये सब टूल्स बनने के बाद हमारा काम कितना इजी हो गया, राइट। अब ये टूल्स ही नहीं होते तो अपना काम कितना टफ हो जाता, इजीली हम लोग कर नहीं पाते वो चीज, राइट। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। देन सिंपल डिक्लेरेशन यहाँ पे एक करके बताया हुआ है मैंने, हाउ टू डिक्लेयर एंड हाउ टू यूज अ वेरिएबल। ओके, जैसे कि ए इक्वल टू 100 ले लिया और उसको मुझे प्रिंट करवाना है, तो सिंपल ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको डिक्लेयर भी करवा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर डिक्लेयर किया हुआ है, ठीक है। एफ इक्वल टू 0, डिक्लेयर अ वेरिएबल, इनिशियलाइज इट, एंड वहाँ पर आप लोगों ने री डिक्लेयर भी करवाया हुआ है, री डिक्लेयरिंग द वेरिएबल वर्क्स। ओके, सो सिंपल वे से हम लोग कुछ वेरिएबल वगैरह डिक्लेयर करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे यहाँ पर डिक्लेयर और री डिक्लेयर वेरिएबल हमको जो करना है वो हम लोग यहाँ पर एज अ सिंपल मेथड से क्या कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। सो आप लोग क्या करेंगे, मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज करने को दिया हुआ है, सो मैं थोड़ा सा आप लोगों को टाइम दूंगा, इन बिटवीन ये टाइम में आप लोगों को अपना सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन करना है, और अभी मैंने आगे जो प्रैक्टिकल परफॉर्म कर दिया वो आपको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस कर लेना है। उसके बाद सिंपल ये वेरिएबल वाला जो मैंने कंसेप्ट थोड़ा सा आप लोगों को स्टार्टिंग वाला बताया है, ये वाला एक वेरिएबल कैसे सिंपल डिक्लेयर करना है, लाइक हियर आप लोग देख रहे हो यहाँ पर कि सिंपल सा एक वेरिएबल डिक्लेयर करके बताया हुआ, तो ये प्रोग्राम भी आप लोग क्या कर लोगे, अपने सिस्टम के अंदर ट्राई कर लोगे। तो सबसे पहले आप लोग इतना काम करोगे, उसके बाद हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। क्लियर एवरीवन? जैनम, अमित, अंजलि, काव्या, क्लियर हो रहा है? ओके, वेरी गुड। जो भी डाउट क्वेश्चन हो आप लोग चैट बॉक्स में या फिर अनम्यूट करके मुझे पूछोगे तो आप लोगों को अच्छे तरीके से और समझ में आएगा। कुछ डाउट हो तो मुझे पूछ सकते हो। अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कस किया उसके अंदर कुछ भी डाउट हो, मैं आप लोगों को थोड़ा हैंड्स ऑन प्रैक्टिस के लिए कहूँगा। सो थोड़ा सा आप लोगों को मैंने जो बताया अभी वो अपने सिस्टम में आप लोग एक बार ट्राई करेंगे सभी, और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। अमित, जैनम, काव्या, कर रहे हो आप लोग ट्राई अपने सिस्टम में? टाइप यस और नो इन द चैट बॉक्स।
पाइथन जो है वो एआई में यूज होता है, मशीन लर्निंग में यूज होता है, आईओटी के अंदर यूज होता है, और आप कह सकते हो इथिकल हैकिंग के अंदर भी यूज हो सकता है, डिजाइनिंग में भी यूज होता है। सो जैसे कि कल मैंने आपको बताया था कल के क्लास के अंदर कि पाइथन जो है वो सभी जगह पर क्या होता है, बिल्ड होता है, और सभी जगह पर हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। अभी जो ज्यादातर यूज होता है AI ML ले लो आप, या फिर साइबर सिक्योरिटी के अंदर आप देखो तो जैसे कि हम इथिकल हैकर्स जो होते हैं वो बेसिकली इसको एज अ टूल्स रेडी करने के लिए यूज करते हैं, और वो टूल्स रेडी करने के बाद हम लोग टेस्टिंग मोड कर सकते हैं, काफी सारे टेस्टिंग मोड के बेस पर हम लोग उसको यूज कर सकते हैं। तो काफी जगह पर हम लोग क्या करते हैं, इसको अप्लाई करवा सकते हैं, यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये काफी यूनिवर्सल बन गया है पूरा, ठीक है, और कोई भी प्लेटफॉर्म पर क्या कर सकते हैं, इसको इजीली परफॉर्म कर सकते हैं, रन कर सकते हैं। सो दैट्स रियली गुड। बट बेसिक अंडरस्टैंडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ये सब बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगा, और उसके बाद जाकर आप अपने खुद के टूल्स वगैरह रेडी करने हैं, तो कैसे आपको डिक्लेरेशन करना होगा, क्या आपको अप्लाई करना होगा प्रोग्राम के अंदर, ओके, क्या सिंटेक्स अप्लाई करनी होगी, वो अंडरस्टैंडिंग करना काफी इम्पोर्टेंट है। तो वो आपको नॉलेज आएगा तब धीरे धीरे जाकर आप क्या कर सकते हो, सब चीज गैदर कर सकते हो, समझ सकते हो, और आप अपने प्रोजेक्ट्स जो है वो रेडी कर सकते हो। ओके अमित, बेसिकली मेरा कंसेप्ट कुछ ऐसा है, मैंने D2D किया हुआ है। सो सबसे पहले तो मैंने 10th अपना कंप्लीट कर लिया, आफ्टर द 10th मैंने डिप्लोमा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी किया, और 3 ईयर्स मैंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिप्लोमा के अंदर कर लिया, और उसके बाद मैंने कंप्लीट किया अपना BTech इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। सो मेरा पाथवे कुछ ऐसा है। उसके बाद मैंने अभी जो वर्किंग कंडीशन जो है, और ये वर्किंग कंडीशन में मैं अभी फिलहाल तो एज ए इंस्ट्रक्टर प्लस 6 to 7 ईयर्स से मैं एज ए इंस्ट्रक्टर लाइन में हूँ अभी, और यहाँ पर मैंने बेसिकली साइबर सिक्योरिटी, पाइथन, इथिकल हैकिंग, ए प्लस हार्डवेयर, नेटवर्किंग, ओके, और काफ़ी सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस वगैरह मैंने कंप्लीट कर लिए हुए हैं, ठीक है, लिनक्स मैंने कंप्लीट कर लिया हुआ है। सो मेरा बैकग्राउंड कुछ ऐसा है, मल्टीपल वे में मेरा बैकग्राउंड मैंने पूरा रेडी किया हुआ है। सो अभी तक की जर्नी मेरी कुछ ऐसे रही है, मल्टीपल बैकग्राउंड्स में मैं गया हूँ, एज अ हार्डवेयर भी मैंने किया हुआ है, नेटवर्किंग भी मैंने किया हुआ है, सॉफ्टवेयर साइड में मैंने सी, सी प्लस प्लस, जावा, HTML, पाइथन, PHP, ASP.NET, एंड्रॉयड, सो ये सब पाथवे सिलेक्ट करके मैंने कुछ काम किया हुआ है अपना। सो एक्चुअली क्या होता है कि आपको पर्टिकुलर डोमेन सिलेक्ट करने होते हैं कि क्या, कौन से डोमेन से आप काम करना चाहते हो, कैसे काम करना चाहते हो, राइट? सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो पर्टिकुलर आपको सभी चीज में इंटरेस्ट है तो आप लोग स्टेप बाय स्टेप जा सकते हो, एक एक चीज को प्रॉपरली टाइम देना होता है। ऐसा नहीं है कि भाई आज मैंने पाइथन किया तो कल मैं कुछ दूसरा करूँ, या फिर परसों में कुछ तीसरा करूँ, ऐसा नहीं होता है। बेसिकली क्या होता है कि हमको अपना पाथवे सिलेक्ट करना होता है। तो मैंने एज अ अपना पाथवे सिलेक्ट किया हुआ है एज अ साइबर सिक्योरिटी में, सिक्योरिटी साइड में अपना पूरा पाथवे बना के बैठा हूँ, ठीक है, और बाकी के ये सब जो प्रोग्रामिंग है वो तो अपने इंटरेस्ट पे होता है, कि ये सब मेरा इंटरेस्ट था उसीलिए सब मैंने ये प्रोग्रामिंग्स वगैरह सीखा, क्योंकि एज अ इथिकल हैकर और एज अ सिक्योरिटी साइड ये सब चीज से सीखनी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एज अ ऐसी स्क्रिप्ट जो होती है वो स्क्रिप्ट को कैसे एडिट किया जाता है, कैसे परफॉर्म किया जाता है, कोई टास्क पर हमको करना है, या फिर कोई सिस्टम पर अटैक करना है, या फिर वर्नरेबिलिटीज फाइंड करनी है, राइट? सो ये सब चीज सीखना वो टाइम पर मुझे काफी इंपॉर्टेंट लगा। सो ये सब चीज मैंने सीखी हुई है और इम्प्लीमेंट भी की हुई है, काफी सारे प्रोजेक्ट्स के अंदर मैंने इम्प्लीमेंट करके रखा हुआ है, और मैंने काफी सारे टूल्स बनाए हुए हैं इसके बेस पर, पाइथन के बेस पर मैंने टूल्स भी बनाए हुए हैं। और मैं यही रिकमेंड करता हूँ काफी लोगों को कि एज अ बिगिनर लेवल पर आप काम कर रहे हो, तो आपको जैसे कि सी, सी प्लस प्लस नहीं सीखना है और आपको डायरेक्टली ये डोमेन पर आना है, पाइथन के डोमेन पर, तो आप पाइथन के डोमेन पर बिना डरे आ सकते हो। पाइथन का नाम इतना डेंजर है, इसका मतलब ऐसा नहीं है कि पाइथन लैंग्वेज इतनी डेंजर है, पाइथन लैंग्वेज जो है वो सबसे इजी है, ठीक
सबसे इजी मीन सबसे इजी है। अभी तक आप लोग जैसे कि ये बेसिक मेथड से जा रहे हो, तो इसमें कुछ आप लोगों को डिफिकल्टी नहीं लगी होगी। इवन मेरी मैनुअल पढ़ के भी आप लोग क्या कर सकते हो, ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंड कर सकते हो जो मैंने मैनुअल में मेंशन करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने बहुत काफी और इजी वे में मैंने मेंशन करके रखा हुआ है सब कुछ, कि आप लोग खाली देख कर क्या कर सकते हो, बहुत इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो। इतना इजी वे से मैंने पूरा यहाँ पर डिक्लेयर करके रखा हुआ है। तो जस्ट आप लोग मेरी नोट्स भी रिफर करोगे तो वहां से भी आप लोगों को पता पड़ जाएगा कि पाइथन कितना इजी और कितना जल्दी आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हो। अभी जैसे कि बड़े मेरे स्टूडेंट हैं जो लोगों को मैंने 4 दिन या 5 दिन के अंदर पूरा पाइथन करवाया हुआ है, डेली 4 4 5 5 घंटे मैंने उन लोगों को बिठाकर पाइथन करवा के रखा हुआ है। सो वो इजीली अंडरस्टैंड कर भी लिया वो लोगों ने और पाइथन अच्छे से सीख भी गए, और अभी वो लोग अच्छे प्लेटफॉर्म पर काम भी कर रहे हैं, एज अ डेवलपिंग साइड वो लोग वर्क कर रहे हैं। सो कुछ ऐसी बड़ी बात नहीं है, बट आपको एक इंटरेस्ट से काम करना होगा और अच्छे वे से चलना होगा। प्रॉपरली आपको जितना हैंड्स ऑन करवाने में आता है यहाँ पे और जितनी प्रैक्टिसेस वगैरह बताने में आती है, वो प्रैक्टिसेस आप करोगे तो डेफिनेटली आप लोग भी वो चीज़ क्या कर सकते हो, गैदर कर सकते हो, सीख सकते हो। कुछ बड़ी बात नहीं है ये, ठीक है। तो डिपेंड्स होता है कि अपना टारगेट अपना गोल डिसाइड करो और उसके बेस पर चलते रहो, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। करेक्ट अमित, ओनली अमित ही क्वेश्चन पूछ रहा है, मुझे दूसरा कोई क्वेश्चन ही नहीं पूछ रहा। बाकी सब जाग रहे हैं ना, या फिर आज सब संडे के मूड में? ऐसा हो तो कुछ बता देना मुझे, ठीक है। और फील फ्री मेरे साथ आप लोग बात कर सकते हो कोई भी टॉपिक के रिलेटेड, स्टडी रिलेटेड या फिर कुछ भी आप लोगों को पूछना हो, तो आप लोग मेरे साथ ये सब भी डिस्कशन कर सकते हो। इवन पांचवे आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा पांचवे पकड़ के चलना है, क्या आगे करना है, आप लोग कुछ क्वेश्चन मार्क बने बैठे हो, आगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं आप लोगों को ये सब चीज में भी गाइड करूंगा, डोंट वरी। एक क्वेश्चन है XML। XML क्या होता है? ये आपका HTML जो है वो उसका ब्रदर ही है, ठीक है। ये भी पूरा डिजाइनिंग के बेस पर आप लोग क्या कर सकते हो, उसको अप्लाई कर सकते हो, यूज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मुझे कोई डिजाइनिंग के रिलेटेड करना हो वर्क, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एज अ XML का भी यूज कर सकते हैं वहां पे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अपने ब्राउजर के अंदर आपको बताऊं, तो थोड़ा सा मैं आपको XML के बारे में बताऊं, बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट XML, सो आप अंडरस्टैंड कर पाओगे। ओके, सो जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हो, ठीक है, ये भी एक पूरा आपका लैंग्वेज ही है, ठीक है। ये लैंग्वेज भी आपका पूरा क्या होगा कि जैसे कि आपको कुछ आपके डिजाइनिंग पार्ट में, या फिर आपको कोडिंग करने के लिए, या फिर आपको पर्टिकुलर जो आपका कोडिंग यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख रहे हो, सिंपल कोडिंग आप लोग जैसे कि यहाँ पे XML के देख रहे हो, ठीक है। सो जैसे कि आप लोगों ने CSS के बारे में थोड़ा सुना होगा या फिर उसके रिलेटेड आपने थोड़ा बहुत सुना होगा, तो वैसा ही कुछ होता है। HTML का ही एक पूरा कंसेप्ट है यहाँ पे XML, ठीक है। कुछ इतना बड़ा नहीं है ये कुछ कि आप लोग उसको कुछ अलग वे में समझो या फिर अलग मल्टीपल वे में आप लोग कुछ अंडरस्टैंड करो कि भाई HTML से काफी डिफरेंट होगा, ऐसा नहीं है। काफी सिमिलर है, HTML से आप काफी सिमिलरिटीज देख सकते हो। और यहाँ पर जैसे कि आप प्रोग्रामिंग भी करोगे इसका, तो आप लोग कंपेयर टू HTML, जिसको HTML आता है उसको XML आ ही जाएगा, कुछ इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। वैसा ही है जैसा आप लोग HTML के अंदर कोडिंग करते हो, थोड़ा बहुत डिफरेंट इसके टैग्स होंगे, वो टैग्स आपको अंडरस्टैंड करने होते हैं, और तो कुछ बड़ी बात नहीं है इसके अंदर। समझ में आया अमित? वैसे तो अभी काफी लोग जो है वो CSS काफी यूज कर रहे हैं, ठीक है, डिजाइनिंग के लिए, आपके टेम्पलेट डिजाइनिंग वगैरह वो सब चीज के लिए काफी लोग वही यूज कर रहे हैं, और वर्डप्रेस पे भी काफी लोग काम करते हैं, तो वो भी काफी इजी हो गया। जैसे कि क्विकली आपको वेबसाइट वगैरह रेडी करना है, तो वर्डप्रेस का यूज करके काफी लोग वो डिजाइनिंग करके अपना वेबसाइट भी डिजाइन कर देते हैं। और आपको जैसे कि टूल्स वगैरह बनाना हो या फिर कुछ लॉजिक्स अप्लाई करने हो, ठीक है, तो वहां पे आप ये पाइथन वगैरह यूज कर सकते हो। एज अ कोई सिक्योरिटी टूल बनाना हो, या फिर आपको कुछ
हैकिंग के रिलेटेड टूल बनाना हो, या फिर आपको जैसे कि ईआरपी के रिलेटेड कुछ वर्क करना हो। अभी जो मार्केट में चल रहा है ईआरपी नेक्स्ट, आप लोगों ने शायद सुना हो तो, ठीक है, जो पूरा ईआरपी बेस्ड होता है, जो फाइनेंस वाले यूज करते हैं, ठीक है, तो वो सारे प्रोजेक्ट भी बड़े लोग काफी यूज कर रहे हैं, यूजिंग अपना ये पाइथन का यूज करके, उसका यूज करके वो लोग काफी कुछ बना रहे हैं। काफी वो ओपन सोर्स पूरा प्रोजेक्ट है, तो उसके बेस पर भी काफी फाइनेंस वाले लोग जो है वर्क कर रहे हैं। जैसे कि हम बात कर ले, जैसे कि टैली की बात कर रहे, तो वैसा ही ईआरपी का भी पाइथन के अंदर पूरा एक सॉफ्टवेयर जो है बना हुआ है, तो उसके बेस पर काफी सारे लोग वर्क कर रहे हैं, और काफी सारे जो डेवलपर्स है वो सब कन्वर्ट हो रहे हैं अभी पाइथन के अंदर, क्योंकि अभी सभी को एक ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, एक सुपर ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, कि पाइथन सीखना मीन्स काफी इंपॉर्टेंट हो गया सबके लिए, क्योंकि काफी सारी कंपनी जो है दिस इज ओपन सोर्स, ये ओपन सोर्स है उसीलिए सब इसको यूज करके, इवन इसकी कम्युनिटी पे भी आप जाओगे तो वहां पे भी आप लोगों को काफी कुछ मिल जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं इसकी कम्युनिटी पे गया, ठीक है, तो जैसे कि मैं गया इसकी कम्युनिटी पे, गूगल पाइथन खाली लिखोगे आप लोग यहाँ पे, python.org लिखोगे, सो यहाँ पर आपको काफी कुछ मिल जाएगा। तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं डॉक्यूमेंटेशन के अंदर, एज अ बिगिनर लेवल पर आपको गाइड करेगा, डेवलपर लेवल पर गाइड करेगा, ठीक है, सो कम्युनिटी में जाओगे तो कम्युनिटी में भी सारे बड़े डेवलपर्स मिल जाएंगे आपको, ठीक है, कि आपको कुछ सर्वे करना है या फिर आपको कुछ और डिटेल्स निकालनी है, एज अ प्रोफेशनल लेवल पर आपको कुछ समझना है, ठीक है, तो यहाँ पर जाकर भी आप लोग काफी सारे डिटेल्स जो है वो निकाल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि आप लोग देखोगे तो इसके इवेंट्स भी होते रहते हैं, तो इवेंट्स के अंदर भी आप लोग जाकर पार्टिसिपेट कर सकते हो, कुछ नए न्यूज आए हो पाइथन के रिलेटेड तो वो पाइथन के रिलेटेड आप लोग न्यूज भी जान सकते हो, जैसे कि कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है, या फिर आप लोग कुछ ये लोगों के नए पाइथन के अंदर कौन से वर्जन्स आए हुए हैं, या फिर कौन से प्लगइन्स आए हुए हैं, राइट, तो वो सब चीज भी आप लोग बड़े अच्छे तरीके से क्या कर सकते हो, यहाँ पे अंडरस्टैंड कर सकते हो, देख सकते हो। सो डिपेंड्स है कि आपको एग्जैक्ट पाइथन के अंदर करना क्या है, ठीक है, सो वो सब चीज आप लोग क्या कर सकते हो, एज अ इंफॉर्मेशन गैदर करके, या फिर आपको कोई पढ़ाता है, जैसे हम यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म जीटेक के प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहे हैं पूरा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको मैं ये सब चीज की गाइडलाइंस दे सकता हूँ कि आपको कौन सा पाथवे सिलेक्ट करना चाहिए, कैसे आपको आगे बढ़ना चाहिए, राइट, सो ये सब चीज काफी इंपॉर्टेंट होती है। कोई आपको पाथवे बताने वाला मिल जाए तो आपका काम जो है वो काफी इजी हो जाता है। मेरे टाइम पे ऐसा कोई नहीं मिला मुझे, सो ये थोड़ा मेरा बैड लक था, सो बट तो भी मैंने अपने हिसाब से काफी कुछ गेन किया, काफी कुछ इंफॉर्मेशन निकाली, और मैंने अपना पाथवे जो है वो पूरा बना के रखा हुआ है। सो आपके लिए बेनिफिट ये है कि मैं यहाँ पर हूँ, आप लोगों को कोई भी ऐसे क्वेश्चंस होते हैं तो आप लोग मुझे फील फ्री इजीली पूछ सकते हो, कहीं पे भी आप अटक रहे हो, या फिर आपको कुछ स्टडी के रिलेटेड या आईटी बैकग्राउंड के अंदर मुझे कैरियर किस में बनाना चाहिए, या फिर मुझे क्या करना चाहिए आगे जाकर, राइट, सो ये सब चीज में मेरे पास अभी ये लेवल का पूरा ही नॉलेज है, तो मैं आप लोगों के साथ वो सभी चीज शेयर कर सकता हूँ, बट आप लोगों के पास क्वेश्चंस होने चाहिए, आप लोगों को क्वेश्चन होने चाहिए, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे अभी हम लोग देख रहे हैं खाली अमित ही मुझे क्वेश्चन पूछ रहा है, बाकी यहाँ पर अंजलि है, फिर काव्या है, जैनम है, आप लोग क्वेश्चंस पूछ नहीं रहे हो, आप लोग भी पूछो मुझे क्वेश्चंस, तो मैं आप लोगों के सॉल्यूशन जो है, जहाँ पे भी आप अटक रहे हो या फिर आपको जो भी चीज में समझ में नहीं आ रहा है, तो उसके रिलेटेड मैं आपको क्या कर सकता हूँ, गाइड कर सकता हूँ, फील फ्री, यू कैन आस्क मी एनीथिंग रिगार्डिंग रिलेटेड योर स्टडी लाइन और योर कैरियर पाथवे, और हम लोग जो अभी फिलहाल जो स्टडी कर रहे हैं उसके रिलेटेड जो भी आपको पूछना है, फील फ्री, आप लोग टाइप कर सकते हो, अदरवाइज अनम्यूट करके भी मुझे पूछ सकते हो, ठीक है, अदरवाइज पर्सनल चैट विंडो भी यहाँ पर होगा, तो वहां पे भी मुझे आप लोग मैसेज कर सकते हो, ठीक है, अदरवाइज लेटर यू कैन मेल मी ऑल्सो, आपको कुछ मुझे पूछना हो तो आप मुझे मेरे मेल आईडी पर भी पूछ सकते हो, मैं आप लोगों को मेरा मेल आईडी भी दे दूंगा, तो मेरे मेल में भी आप लोग क्या कर सकते हो, कुछ पर्सनली आपको क्वेश्चन है तो वहां पे भी आप मुझे क्या कर सकते हो, पूछ सकते हो। अमित क्लियर हुआ तुम्हारा क्वेश्चन, तुम्हारा जो डाउट था वो क्लियर हो गया, राइट, ओके, वेरी गुड,
मेरा मेल आईडी मैंने आप लोगों को चैट बॉक्स के अंदर भेज दिया हुआ है, सो यू कैन कॉन्टेक्ट मी देयर ऑल्सो। मिस्टर प्रशांत, आर यू देयर? जैनम इज लेफ्ट, कैन यू चेक विद दैट? आई थिंक ही इज फेसिंग सम इश्यू विद द इंटरनेट कनेक्टिविटी। या तो वी विल बी सेंडिंग द रिकॉर्ड वर्जन, राइट? तो यस, डेफिनेटली यू जस्ट कॉन्टेक्ट विथ हिम एंड जस्ट लेट मी नो व्हाट इज द प्रॉब्लम एक्चुअली गोइंग ऑन विथ जैनमैन, बिकॉज ही इज एक्चुअली यूजिंग द हॉटस्पॉट कनेक्शन एंड जस्ट कनेक्ट, ही जस्ट ज्वाइन द मीटिंग। ओके देन वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट पार्ट। जस्ट आई प्रोसीड टू द नेक्स्ट पार्ट, लाइक हियर हम लोग जैसे कि देख रहे हैं कि जैसे कि मुझे कॉन्केरी नेट कुछ अप्लाई करवाना है वहाँ पर, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं सिंपल वे में। जैसे कि यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रिंट अंडर द ब्रैकेट गुरु प्लस 99 करके रखा हुआ है, ठीक है, तो हम लोग उसको क्या कर सकते हैं एज अ डिक्लेयर करवाना हो तो वहां पर कॉन्केटिनेट भी करके हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको डिक्लेयर कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, प्रिंट करवा सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम लोग कोई छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो वो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हो जैसे कि सिंपल कोडिंग यहाँ पर अप्लाई करके रखी हुई, ए इक्वल टू गुरु एंड बी इक्वल टू 99, एंड लाइक हम लोग वहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं ए प्लस बी, सो वी आर गेटिंग द रिजल्ट, कॉन्केटिनेट रिजल्ट वी आर गेटिंग देयर। सो ये वैसे भी आप लोग क्या कर सकते हो वहाँ पर, बोथ कंडीशंस को कॉन्केटिनेट करके भी आप लोग क्या कर सकते हो, प्रिंट करवा सकते हो, आउटपुट ले सकते हो वहाँ पर। जस्ट लाइक दैट, जस्ट वन क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट, पाइथन एबीसी एंटर एंड देन हियर यू नीड टू Wait a minute. डिबगिंग प्रोसेस भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, आप लोग डिबगिंग भी कर सकते हो पूरे प्रोग्राम को। डिबगिंग का कंसेप्ट मैं पूरा बताऊंगा आपको कि स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा डिबगिंग कैसे करना चाहिए, और प्रोजेक्ट के अंदर आप लोगों को फुलफिलमेंट जहाँ पे कोई एरर आ रही है, जहाँ पे कोई आपको प्रोजेक्ट रन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप डिबगिंग प्रोसेस जो है वो कैसे करोगे आप लोग, वो भी हम लोग देखेंगे आगे जाकर। जैसे यहाँ पे io.py करके एक फाइल जो है वो ओपन हो गई है, पूरी इनबिल्ट डिफाइंड फाइल होती है, ठीक है, तो वहाँ पे भी हम लोग डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि कैसे ये पूरा कंसेप्ट जो है वो अप्लाई होता है वहाँ पर। मिनट, दिस इज जस्ट आउटपुट अबाउट दैट, वी जस्ट अप्लाई लाइक दैट, सिंपल वी हैव टू अप्लाई लाइक दैट एंड we are getting the result after that.
प्रिंट एफ नहीं लेगा वहां पर, आप ट्राई करोगे तो प्रिंट एफ जो होता है वो प्रिंट एफ वहां पर हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे, यहाँ पे खाली प्रिंट ही हम लोग अप्लाई करवाएंगे, प्रिंट एफ नहीं अप्लाई करवाएंगे। सो बेसिकली हम लोग पाइथन के अंदर प्रिंट एफ जो है वो नहीं कंसिडर कर सकते, एज अ सिंपल आप जो है वो प्रिंट अप्लाई करोगे, प्रिंट ही लगाओगे, प्रिंट एफ वहां पर वो नहीं कंसिडर करेगा। आपने कौन से कोई प्रोग्राम के अंदर प्रिंट एफ अप्लाई किया था क्या? यस, बेसिक में आपको ये कंसेप्ट बता रहा हूँ, अभी मैं गया नहीं हूँ ये पॉइंट पर कि हम लोग ये डिक्लेयर करेंगे। मैं आपको एक दूसरा पॉइंट बताना चाहता हूँ जिसके अंदर हम लोग डिबगिंग प्रोसेस जो होती है वो पूरा डिबगिंग प्रोसेस रहेगा। कोई प्रोग्राम के अंदर हम लोग मिस्टेक करते हैं, ठीक है, दो तीन प्रोग्राम के अंदर मैं मिस्टेक करूंगा और उसके अंदर हम लोग स्टेप बाय स्टेप डिबगिंग कैसे करेंगे वो एक मेथड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। वो पूरा अंडरस्टैंडिंग आपको करवाऊंगा कि भाई कौन सी लाइन में क्या इश्यू है, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। वो सब पॉइंट्स भी अंडरस्टैंड करने काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। लाइन नंबर वन, लाइन नंबर टू, कौन सी लाइन के अंदर क्या मिस्टेक कर रहे हो आप लोग, राइट। वो सब भी अंडरस्टैंड करना जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, देखना होता है, ठीक है। दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, स्टेप बाय स्टेप वो सभी चीज हम लोग क्या करेंगे प्रोग्राम के अंदर देखेंगे और प्रोग्राम को परफॉर्म करेंगे, राइट। सो ये अंडरस्टैंड करना काफी इंपॉर्टेंट होता है कि कोई भी चीज आप लोग कर रहे हो वहां पर और वहां पे आप लोग अटक रहे हो या फिर वो प्रोग्राम आपका रन नहीं हो रहा है वहां पे, तो वो एरर कैसे आप लोग सॉल्व कर रहे हो, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, ओके। कोई भी प्रोग्राम होता है तो उसको जहां पे भी एरर आती है वो एरर को कैसे फुलफिल करते हो, राइट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे प्रोग्राम के अंदर डिबगिंग का भी ऑप्शन मिलेगा आपको, जैसे अगर रन के अंदर जाओगे तो स्टेप बाय स्टेप प्रोग्राम को क्या कर सकते हो, वहाँ से डिबग भी कर सकते हो, ठीक है। सो डिबग का कंसेप्ट क्या होता है कि डिबगिंग प्रोसेस जो होता है वो स्टेप बाय स्टेप लाइन टू लाइन क्या करेगा, चेक करेगा प्रोग्राम को और वहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो। जैसे कि ये तो एक छोटा सा प्रोग्राम है, जैसे कि बहुत सारी लाइन्स हो गई प्रोजेक्ट की, सो वही सारी प्रोजेक्ट की लाइन जो होती है वो हम लोग स्टेप बाय स्टेप चेक करना चाहते हैं, तो हम लोग क्या कर सकते हैं एज अ डिबगिंग मेथड से हम लोग क्या कर सकते हैं वो पूरे प्रोजेक्ट को एनालाइज कर सकते हैं, पूरे प्रोजेक्ट को चेक कर सकते हैं। सो ये वे से हम लोग पूरा डिबगिंग भी कर सकते हैं और चेक भी कर सकते हैं कि हम लोग प्रोजेक्ट में कहाँ पे क्या गलती कर रहे हैं और क्या हमको अप्लाई करना चाहिए, राइट। सो वो सब चीज हम लोग एज अ डिबगिंग मेथड से क्या कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरा अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि और एक यहाँ पर मैं नया प्रोजेक्ट अप्लाई करूंगा, उसके अंदर हम लोग अप्लाई करते हैं जैसे कि प्रिंट अंडर द ब्रैकेट, कुछ आपको अप्लाई करना है, जैसे कि यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं सिंपल एक टेक्स्ट के अंदर मैंने अप्लाई किया यहाँ पर और एक न्यूमेरिकल चीज डाल दी और इसको हम लोग करते हैं सिंपल रन। सो इसमें भी आपको एरर मिलेगी ऐसा, क्योंकि एरर इसीलिए दिखेगा कि ये पूरा कंसिडर नहीं करेगा वहाँ पर। कंसिडर क्यों नहीं करेगा, बिकॉज हम लोगों ने इसको पूरा सिंटेक्स वाइज डिक्लेरेशन जो है वो नहीं किया हुआ है। सिंटेक्स वाइज डिक्लेरेशन पूरा कैसे करेंगे हम लोग, जैसे कि यहाँ पर कोई प्रोजेक्ट होता है तो प्रोजेक्ट को हम लोग स्टेप बाय स्टेप डिक्लेरेशन करेंगे कि क्या आपको डिफाइन करवाना है वहाँ पर, ठीक है, क्या आपको डिक्लेयर करना है, क्या आपको मेंशन करना है। सेकेंड पार्ट के अंदर हम लोग ये जितने भी एरर्स होते हैं, ठीक है, ये एरर्स को हम लोग कैसे डिफाइन करवाएंगे और वो एरर्स को कैसे सॉल्व किया जाता है,
वो सभी पॉइंट्स पर हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप डिक्लेयर करेंगे, डिफाइन करेंगे और अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। सो आज हम लोगों ने खाली बेसिक अंडरस्टैंडिंग किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। अभी हम लोग कोई प्रोग्राम पर गए नहीं है, ठीक है। यहाँ पर भी मैंने आप लोगों को जो भी पाइथन के अंदर जो भी सिंपल ये प्रोग्राम्स बताया आपको, खाली हेलो वर्ड और प्रिंट करके ही मैंने बताया हुआ सिंपल। ये मैंने पर्टिकुलर जैसे कि आपको कंट्रीज अप्लाई करवाने हैं सिंगल लाइन में तो वो भी अप्लाई कर सकते हो। लाइक यहाँ पे मैंने आपको सिंपल ये भी बताया कि आपको कोई ब्लैंक स्पेस करनी है तो वो भी आप लोग ऐसे कर सकते हो। अदरवाइज स्लैश एन करके भी आप लोग कर सकते हो, कंटिन्यू स्लैश एन। जैसे कि यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैंने दिखाया आपको कि कंटिन्यूसली आप लोग ऐसे स्लैश एन भी करोगे, ठीक है, तो भी आप लोग मल्टीपल उतनी लाइन क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 जितना भी आपको ब्लैंक स्पेस करनी है उतने वे से आप लोग क्या कर सकते हो, वो भी कर सकते हो। और यहाँ पे ये वाला मेथड भी अप्लाई कर सकते हो, दोनों मेथड अप्लाई कर सकते हो। ऐसा जरूरी है कि आपको पर्टिकुलर कोई एक ही मेथड अप्लाई करना हो आपका, सो कोई भी मेथड आप लोग दोनों में से एक ले सकते हो, ठीक है। और सिंपल मैंने आपको आज दूसरा ये बताया कि प्रिंट एंड कमांड कैसे अप्लाई करते हैं, वो भी हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। सो सेकंड क्लास के अंदर हम लोग जाएंगे वेरिएबल डिक्लेरेशन के अंदर, डेप्थ में जाएंगे, ठीक है, कि कैसे डिक्लेरेशन करते हैं, कॉन्केटिनेट कैसे करते हैं, ग्लोबल क्या होता है, लोकल क्या होता है, ठीक है। सो ये सभी पॉइंट्स पर हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ग्लोबली कैसे डिक्लेरेशन करते हैं, लोकली कैसे डिक्लेरेशन करते हैं, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा डीप में गाइडलाइंस करूंगा इसके अंदर, और आपको ये सब चीज़ क्या करूँगा, मेंशन करूँगा, अंडरस्टैंड करवाऊँगा। और आगे हम लोग दूसरा सेकंड क्लास के अंदर देखने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ऑलरेडी मेरी नोट्स के अंदर मेंशन करके रखा हुआ है, जैसे कि सेकंड क्लास के अंदर हम लोग देखने वाले हैं ऑपरेटर्स, ओके। सो ऑपरेटर्स कैसे काम करते हैं, मैंने उसके एग्जाम्पल्स भी रेडी करके रखे हुए हैं कि ऑपरेटर्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, एक एक ऑपरेटर्स को कैसे हम लोग अप्लाई करेंगे प्रोजेक्ट के अंदर। इवन हम लोग ये भी देखेंगे कि सिंपल कैलकुलेटर कैसे रेडी करेंगे ऑपरेटर्स का यूज करके, तो वो भी हम लोग क्या करेंगे सेकंड क्लास के अंदर देखने वाले हैं, ठीक है। सो अभी आज के लिए तो मैं इतना ही रखूंगा, क्योंकि बेसिक के अंदर और तो दूसरा मुझे कुछ आज डिस्कस करने ऐसा लग नहीं रहा, और जितना बेसिक के अंदर मुझे आज डिस्कस करना था वो सब चीज मैंने आज डिस्कस कर ली आप लोगों के साथ। और कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझे पूछ सकते हो आज के रिलेटेड। अमित, आज के रिलेटेड कुछ डाउट है दूसरा? ओके देन, आपको कुछ दूसरा पूछना हो तो अनम्यूट करके मुझे पूछ सकते हो। यस, आज के लिए इतना इनफ है, बाकी का जो सेशन है वो हम लोग नेक्स्ट सैटरडे संडे को करेंगे। सो मिस्टर प्रशांत, आर यू देयर? ओके अमित, और कुछ डाउट नहीं है राइट आज के रिगार्डिंग? ओके फाइन, मिस्टर प्रशांत आर यू देयर? ओके अमित, तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे, नेक्स्ट सैटरडे संडे को आगे बढ़ेंगे और आगे इसके अंदर डिस्कस करेंगे, और क्या क्या हम लोग डिस्कस करने वाले वो सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे आगे, ओके। सो आज के लिए इतना ही काफी है, बाय बाय, टेक केयर, नेक्स्ट सैटरडे संडे को हम लोग और आगे देखेंगे।